राम राम भाई सारे भाइयों ने। स्वागत है भाई हमारे चैनल पे आपका। ये लेकर चल लेंगे ट्रैक्टर ने बैरिंग बदलवाने घोड़े का। पीछे का बैरिंग टूट रहा। ये भाई ये वाला टूट रहा पीछे टायर वाला ही साला बदलवाया कर ले देंगे इन्हें और फिर फेरेंगे किले में। ठीक है, आप तो पूरा वो लोग दिखाओगे, हमारे चैनल पे बने रहियो। लो भाई आ गए आधे रास्ते में भाई, जान ले रहे भाई। रोक दे दुकान देखने जावा सराहने में रही अपने गांव में दुकान थी भाई भाई मोटरसाइकिल जान ले रहे ट्रैक्टर आवा भाई आराम आराम से भाई सराहने में लोग कोई मिस्त्री नहीं मिला है कंप्यूटर बॉडी ठीक करने वाला या खड़ी अदो भाई मोटरसाइकिल पे जा रहे कोई मिस्त्री ढूंढ मिल जाए तो, वरना फिर असंद जाऊंगे। भाई देखो चल पड़े मिस्त्री मिल गया था। ये भाई दोनों मोटरसाइकिल पे गए थे देखन, इन्हें पै गया मिस्त्री। भाई काम शुरू हो गया। अरे वो हमने सुबह था कुछ खाया नहीं है तो एक जगह खाऊंगे आगे होटल में सामने। भाई जान लगे रहे होटल में दिखाते हैं। भैया के होटल में और ऑर्डर कर दिया, फिलहाल कोल्ड ड्रिंक ले लिया। हाँ होगा थोड़ी बार में जो दिखाऊंगा आपको। खाना ऑर्डर कराया था भाई, है क्या भाई बैठ दे रहे जी आते हैं जी शुरू करेंगे। भाई चल बड़े गोड़ी ठीक होगी। पहुंचने वाले काम में 1 मिनट में
पहुंच जाएंगे, दिखाते हैं आपको। ला भाई पहुंच गए घर, हाँ करवा लिया है गोडी, ठीक है। इस टायर का वायरिंग टूट रहा था भाइयों, यो बरला वायरिंग टूट रहा था। या पत्ती सी है जो इसकी भी टूट रही है, चिपा दे रखा। या भाई संदता मिलेगी, जाता है सीजन का टाइम है, जा नहीं गया। फिर भाई ट्रैक्टर के टायर भी बाहर कटवाऊंगे भाई, ज़्यादा भीतरे नहीं ना है, तो इतने के बाहर लिकट जाएंगे भाई, इतने